ना कोई आप जैसा था, ना कोई आप जैसा है। ना कोई आप जैसा था, ना कोई आप जैसा है। कोई यूसुफ से पूछे मुस्तफा का हुस्न कैसा है। कोई यूसुफ से पूछे मुस्तफा का हुस्न कैसा है। ज़मीनों आसमां में कोई भी मिसाल ना मिली। ज़मीनों आसमां में कोई भी मिसाल ना मिली। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। रसूल अल्लाह हबीब